اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، السلام علیکم۔ ویلکم ٹو دا کورس آف الیکٹرک سرکٹ انالیسز 1۔ اٹس کوڈ از 111-121، اینڈ مائی نیم از عادل رضا، اینڈ آئی ہیو ڈن مائی بی ایس سی فرام یونیورسٹی آف پشاور۔ مائی ماسٹرز ان الیکٹرانکس از فرام قائد اعظم یونیورسٹی، اینڈ مائی ایم ایس از ان نینو الیکٹرانکس اینڈ نینو میکینکس فرام دا یونیورسٹی آف شیفیلڈ، یو کے۔ Currently, I am working as an assistant professor in COMSATS, Institute of Information Technology, and I'm here to teach you this course, ECA1. I would recommend Principle of Electric Circuits as a textbook. Its author name is Flight, and recommended reference book is Basic Engineering Circuit Analysis by J. David Erwin اینڈ آر مارک نیلمز۔ سب سے پہلے میں آپ کو ECA1 جو کورس ہم پڑھنے جا رہے ہیں اس کا انٹروڈکشن دیتا ہوں۔ اس کورس میں سب سے پہلے ہم بیسک الیکٹریکل کوانٹیٹیز دیکھیں گے، دین ہم بیسک الیکٹریکل ایلیمنٹس جو ECA1 میں ہم پڑھیں گے اس کو ہم ڈسکس کریں گے۔ اس کے بعد ہم ڈفرینٹ ٹیکنیکس پڑھیں گے جو ہم الیکٹرک سرکٹس پہ اپلائی کر کے جو الیکٹرک سرکٹس میں ڈفرینٹ ویریبلس ہوتے ہیں ان کو فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ کورس آبجیکٹیو جو ہے اس میں یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس جب یہ کورس پڑھ لیں گے اس کے بعد وہ ڈفرینٹ ٹائپس کے الیکٹرک سرکٹس کو انالائز کرنا سیکھ چکے ہوں گے اور اس پہ ڈفرینٹ قسم کی ٹیکنیکس اپلائی کر کے ڈفرینٹ ویریبلس کی ویلیوز فائنڈ آؤٹ کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ ان اے نٹ شیل، آفٹر دا کمپلیشن آف دس کورس اسٹوڈنٹ مسٹ بی فیملیئر ود ہاؤ ٹو آئیڈینٹیفائی سرکٹ ویریبلس۔ They will be able to use different analysis technique to solve circuits for required variables, and at the end they will get better understanding of capacitors and inductor and their transient and steady state responses. Jo main topics is course ke honge wo aapko main briefly bata deta hu. اس کو میں نے ڈیوائڈ کیا ہوا ہے 11 ٹاپکس میں، اور ان 11 ٹاپکس کو میں انشاءاللہ 30 لیکچرز میں کمپلیٹ کروں گا۔ سب سے پہلا جو ٹاپک ہے وہ کوانٹیٹیز اینڈ یونٹس کا ہے۔ اس میں ہم دیکھیں گے کہ بیسک کوانٹیٹیز کون سی ہیں، اور ECA میں جو ہم کورس پڑھنے جا رہے ہیں کون کون سی کوانٹیٹیز یوز ہوں گی اور ان کی یونٹس کو ہم سیکھیں گے۔ اس کے بعد جو سیکنڈ ٹاپک ہے وہ ہے وولٹیج، کرنٹ اینڈ ریزسٹنس۔ اس میں ہم دیکھیں گے بیسک ڈیفینیشنز آف وولٹیج، کرنٹ اینڈ ریزسٹنس اینڈ دیئر یونٹس۔ ہمارا تھرڈ ٹاپک جو ہے وہ اوہمز لا کا ہے۔ اوہمز لا کو ہم ان ڈیٹیل اسٹڈی کریں گے اور ہم یہ سیکھیں گے کہ ہاؤ ٹو اپلائی اوہمز لا ٹو ڈفرینٹ الیکٹریکل سرکٹس اینڈ ہاؤ ٹو فائنڈ وولٹیج، کرنٹ اینڈ ریزسٹنس یوزنگ اوہمز لا۔ اس کے بعد جو فورتھ ٹاپک ہے اس میں ہم بات کریں گے انرجی اینڈ پاور، اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی دی پاور آف الیکٹریکل سرکٹ۔ ان کے ڈفرینٹ فارمولاز کو ہم پڑھیں گے اور اس کی یونٹ ہم دیکھیں گے۔ چیپٹر 5 میں ہم سیریز سرکٹ کو اسٹڈی کریں گے۔ ہم اس میں یہ دیکھیں گے کہ ٹوٹل ریزسٹنس ان سیریز سرکٹ کیسے فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں۔ ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ سیریز سرکٹس کے اوپر کون کون سے لاز اینڈ رولز اپلائی ہوتے ہیں۔ فار ایگزامپل ہم سیریز سرکٹ کے کیس میں KVL اسٹڈی کریں گے، ہم سیریز سرکٹ کے کیس میں VDR اسٹڈی کریں گے۔ اس کے بعد چیپٹر ٹاپک نمبر 6 جو ہے وہ پیرلل سرکٹ ہے۔ سملر لائک سیریز سرکٹ ہم پیرلل سرکٹس کو اسٹڈی کریں گے، ان کا ٹوٹل ریزسٹنس کیسے فائنڈ آؤٹ کرتا ہے ہم وہ فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور اس کے بعد اس پہ کون کون سی ٹیکنیکس اپلائی ہوتی ہیں۔ فار ایگزامپل پیرلل سرکٹ کے کیس میں آپ کے پاس KCL اور CDR رول اپلائی ہوتے ہیں۔ چیپٹر 7 میں ہم بات کریں گے سیریز پیرلل
सर्किट्स की चैप्टर टॉपिक 5 और 6 में हमने सीरीज एंड पैरेलल सर्किट्स को इंडिविजुअली स्टडी किया था. टॉपिक 7 में हम सीरीज और पैरेलल सर्किट्स के कॉम्बिनेशंस को देखेंगे, हम उनको एनालाइज करने की कोशिश करेंगे, हम उनकी टोटल रेजिस्टेंस फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे और फिर उन सर्किट्स के ऊपर जो टेक्निक्स हम पहले सीख चुके होंगे लाइक CDR, VDR, KCL, KVL, ओम्स लॉ, इन सब को अप्लाई करके डिफरेंट सर्किट वेरिएबल्स को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे. टॉपिक 8 में आप को हम सर्किट थ्योरम एंड कन्वर्जेंस के बारे में बताएंगे कि बेसिक सर्किट थ्योरम्स कौन कौन से हैं. फॉर एग्जांपल हम बात करेंगे थेवेनिन थ्योरम्स की, हम बात करेंगे नॉर्टन थ्योरम की, हम बात करेंगे सुपरपोजिशन थ्योरम की, हम सोर्स कन्वर्जन की बात करेंगे, हम बात करेंगे मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र थ्योरम की. टॉपिक 9 में हम डिस्कस करेंगे ब्रांच करंट मेथड, लूप वोल्टेज मेथड एंड नोड एनालिसिस पे. ये डिफरेंट टेक्निक्स हैं जो हम सर्किट पे अप्लाई करके वोल्टेज करंट फाइंड आउट कर सकते हैं. टॉपिक 10 में कैपेसिटर और इंडक्टर को हम स्टडी करेंगे. सीरीज कैपेसिटेंस, पैरेलल कैपेसिटर को सीरीज में कैसे सॉल्व करते हैं, कैपेसिटर को पैरेलल में कैसे सॉल्व करते हैं, सिमिलरली इंडक्टर को सीरीज में कैसे सॉल्व करते हैं, इंडक्टर को पैरेलल में कैसे सॉल्व करते हैं, हम ये पढ़ेंगे. और लास्ट जो हमारा इस कोर्स का टॉपिक होगा वो होगा RL RC एंड RLC सर्किट्स, जिसको दूसरी जुबान में फर्स्ट ऑर्डर एंड सेकंड ऑर्डर सर्किट्स कहते हैं. लेक्चर 1 क्वांटिटीज एंड यूनिट्स. लेक्चर 1 के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उसमें सबसे पहले हम SI स्टैंडर्ड को डिस्कस करेंगे विच इज़ इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स. सेकंड हम साइंटिफिक नोटेशंस को स्टडी करेंगे कि हम डिफरेंट क्वांटिटीज़ को साइंटिफिक नोटेशन के फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं. हम इंजीनियरिंग नोटेशंस को स्टडी करेंगे कि कैसे लार्ज एंड स्मॉल क्वांटिटीज़ को इंजीनियरिंग नोटेशन के फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं. देन हम मेट्रिक प्रीफिक्सेस को डिस्कस करेंगे कि मेट्रिक प्रीफिक्सेस में कैसे हम डिफरेंट क्वांटिटीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं. एंड फाइनली हम ये सीखेंगे कि एक यूनिट से दूसरी यूनिट में कन्वर्जन कैसे की जा सकती है, बिकॉज दिस कन्वर्जन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस कोर्स, बिकॉज यू डील विद करंट of different values. It can be in milliampere, it can be in microampere, it can be in ampere. Similarly, different voltages like millivolt, volt, kilovolt. So, in units ko hum discuss karenge aur hum dekhenge ki ek unit se dusri unit mein kaise conversion ki jati hai. Units of measurement. As we know that there are 7 basic fundamental units, जिनको हम बेस यूनिट्स भी कहते हैं. इनमें आपके पास लेंथ, मास, टाइम, इलेक्ट्रिक करंट, टेम्परेचर, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस. हमारा जो मेन कंसर्न होगा दैट इज़ विद इलेक्ट्रिक करंट, जिसकी यूनिट एम्पियर है और इसका सिंबल कैपिटल ए है. हमारे पास दो सप्लीमेंट्री यूनिट्स भी हैं, प्लेन एंगल एंड सॉलिड एंगल, जो हमारे इस कोर्स का हिस्सा नहीं होंगी. हमारा मेन कंसर्न है इलेक्ट्रिक करंट के साथ, जिसकी यूनिट है एम्पियर. सबसे पहले हम बात करते हैं इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज एंड यूनिट्स की. एक्सेप्ट फॉर करंट व्हिच इज अ फंडामेंटल यूनिट, ऑल इलेक्ट्रिकल एंड मैग्नेटिक यूनिट्स आर डिराइव्ड फ्रॉम द फंडामेंटल यूनिट्स. राइट साइड पे जो आपको टेबल नज़र आ रहा है इसमें जितनी क्वांटिटीज़ हैं दीज आर इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज़ और उनकी कॉरस्पॉन्डिंग यूनिट्स आप राइट साइड पे देख सकते हैं. फॉर एग्जांपल कैपेसिटेंस, इसका सिंबल सी है, इसकी यूनिट फैरेड है और इसकी यूनिट का सिंबल एफ है. सिमिलरली हम बात करें रेजिस्टेंस की, इसका सिंबल आर है, इसकी यूनिट ओम है और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं लाइक ओमेगा. इसी तरह
एनर्जी है, इसका सिंबल वॉट है, इसकी यूनिट जूल है और इसका सिंबल जे है. तो डिफरेंट इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज और इनके सिंबल एंड देन देयर यूनिट्स एंड देन द सिंबल ऑफ देयर यूनिट्स आर शोन इन दिस टेबल. जैसे मैंने आपको बताया था कि वोल्टेज इज द डिराइव्ड यूनिट, इट इज़ नॉट द फंडामेंटल यूनिट. तो अब हम यहाँ देखते हैं कि अगर हम वोल्टेज जिसकी यूनिट वोल्ट है, अगर इसको हम फंडामेंटल यूनिट्स में रिप्रेजेंट करना चाहें तो वो हम कैसे डिराइव कर सकते हैं. यहाँ आप देखें, आपके पास वोल्ट एंड एज वी नो डैट वोल्ट इज इक्वल टू वर्क टन पर चार्ज. तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये क्वेश्चन हमने लिख दी है वर्क डन पर चार्ज एंड एज वी नो डैट द यूनिट ऑफ वर्क डन इज जूल. तो हमने वर्क डन की जगह उसकी यूनिट जूल पुट कर दी है एंड चार्ज की जगह उसकी यूनिट कूलम पुट कर दी है. एंड वी नो डैट जूल को हम जे से रिप्रेजेंट करते हैं एंड कूलम को सी से रिप्रेजेंट करते हैं. एंड वी ऑल्सो नो डैट डब्ल्यू इज इक्वल टू एफ इन टू एस. तो उसकी वैल्यू मैंने यहाँ पुट कर दी है, फोर्स इंटू डिस्टेंस. इसी तरह एज वी नो डैट आई इज इक्वल टू क्यू बाय टी. अगर आप इसको रीअरेंज करें तो आपके पास क्यू इज इक्वल टू आई इंटू टी. ये आपके पास एक फॉर्म बन जाती है. तो आप यहाँ पे C इज़ द यूनिट ऑफ चार्ज, तो आप Q की जगह यहाँ पे करंट इनटू टाइम पुट कर दें. फिर हमें पता है कि फोर्स की यूनिट न्यूटन होती है, आप फोर्स की जगह न्यूटन पुट कर दें और डिस्टेंस की यूनिट मीटर होती है, इसकी जगह आप मीटर पुट कर दें. करंट की यूनिट एम्पेयर होती है तो वो हम एम्पेयर पुट कर देते हैं. टाइम की यूनिट सेकेंड होती है तो उसमें हम सेकेंड पुट कर देते हैं. उसके बाद आप यहाँ पे आ जाएं, फोर्स की यूनिट हमें जैसे पता है कि न्यूटन है और हमें ये भी पता है कि फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन. तो हम न्यूटन की जगह मास इनटू एक्सेलरेशन पुट कर देते हैं और मीटर एज इट इज़ आपके पास यहाँ पे आ जाएगा. और नीचे आपके पास एम्पियर विच इज़ अ यूनिट ऑफ करंट, आपने करंट, और सेकंड इज़ अ यूनिट ऑफ टाइम, आपने उनको एज इट इज़ यहाँ पे वापस लिख दिया. इसके बाद आपको पता है कि एक्सेलरेशन इज़ इक्वल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी. तो एक्सेलरेशन की जगह हमने वेलोसिटी बाय टाइम पुट कर दिया है और बाकी आपके पास इक्वेशन एज इट इज़ रहेगी. उसके बाद हमें पता है कि वेलोसिटी इज़ इक्वल टू रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्टेंस. तो आपने इसमें वेलोसिटी की जगह डिस्टेंस पर टाइम पुट किया तो आपके पास ये फॉर्म बन जाएगी, डिस्टेंस बाय टाइम स्क्वायर. उसके बाद आपने मास को एज इट इज़ यहाँ लिख दिया. डिस्टेंस की यूनिट मीटर होती है, दिस इसकी यूनिट मल्टीप्लाई बाय मीटर, ये मीटर स्क्वायर हो जाएगा, डिवाइडेड बाय टाइम स्क्वायर एंड डिवाइडेड बाय सेम डिनोमिनेटर. उसके बाद मास को आपने यहीं पे रखा, मीटर आपके पास ऊपर है और टाइम स्क्वायर जो मीटर स्क्वायर से डिवाइड हो रहा है वो डिनोमिनेटर में जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा और आपके पास करंट इनटू टाइम क्यूब आ जाएगा. इसके बाद मास की यूनिट आप केजी पुट करें, मीटर की यूनिट एम, मीटर का सिंबल जो है वो एम है तो इसको हम एम स्क्वायर लिख सकते हैं, डिवाइडेड बाय करंट की यूनिट एम्पियर है तो उसकी जगह हमने ए पुट किया और टाइम की यूनिट सेकंड है तो इसको सेकंड क्यूब कर दिया. अगर आप इसको रीअरेंज करें तो आपके पास जो फाइनल फॉर्म आती है दैट इज़ मीटर स्क्वायर इंटू केजी पर क्यूबिक सेकंड पर एम्पियर. एंड दिस इज़ द डिराइव्ड फंडामेंटल यूनिट ऑफ वोल्टेज. इसी तरह जैसे मैंने पहले बात की थी इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज़ की, तो ये इस टेबल में आप देख सकते हैं मैग्नेटिक क्वांटिटीज़ एंड देयर यूनिट्स. फॉर एग्जांपल मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी, इसका सिंबल एच है, इसकी यूनिट एम्पियर टर्न पर मीटर है. सिमिलरली आपके पास ये पूरी एक लिस्ट है, इसमें उनकी कॉरस्पॉन्डिंग
quantity, then unki corresponding symbols, then their SI units likhe hue. अब हम आते हैं इस लेक्चर के सेकंड टॉपिक की तरफ, विच इज़ साइंटिफिक नोटेशन. वेरी लार्ज एंड वेरी स्मॉल नंबर आर रिप्रेजेंटेड विद साइंटिफिक नोटेशन. मोस्ट ऑफ द इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज कैन बी रिप्रेजेंटेड इन डिफरेंट यूनिट्स एंड देयर यूनिट्स कैन बी स्मॉलर और लार्जर. तो अगर आपके पास लार्जर नंबर हो या आपके पास स्मॉलर नंबर हो, तो आप उसको साइंटिफिक नोटेशन की फॉर्म में लिख सकते हैं. साइंटिफिक नोटेशन फॉर्म क्या है, इसमें आपके पास इसमें एक क्वांटिटी जिसको आप साइंटिफिक नोटेशन फॉर्म में एक्सप्रेस करना चाहते हैं, दैट इज़ अ नंबर बिटवीन 1 and 2 मल्टीप्लाई बाय पावर ऑफ 10. फॉर एग्ज़ाम्पल, यहाँ आपके पास एग्ज़ाम्पल में एक नंबर है विच इज़ 47 लाख. अगर आप इसको साइंटिफिक नोटेशन फॉर्म में लिखना चाहते हैं, तो आपने इस डेसिमल को लेफ्ट साइड पे मूव करना है 5 times, 1, 2, 3, 4 and 5. तो आपके पास ये फॉर्म बन जाएगी 4.7 × 10^5. जितनी टाइम्स आप डेसिमल को लेफ्ट साइड पे मूव करेंगे, दैट विल बिकम द पावर ऑफ 10. इसी तरह आपके पास एक और नंबर है विच इज़ 0.00022. अगर इसको हम साइंटिफिक नोटेशन फॉर्म में एक्सप्रेस करना चाहें, तो आपने डेसिमल को मूव करना है यहाँ तक कि आपके पास डेसिमल के लेफ्ट साइड पे सिंगल डिजिट आ जाए, दैट लाई बिटवीन 1 and 10. तो आप डेसिमल को मूव करें 1, 2, 3 and 4 times. हमने डेसिमल को मूव किया, सो इट बिकम्स 2.2. और जितनी दफ़ा आपने डेसिमल को मूव किया 2.2 बनाने के लिए, वो 10 की पावर बन जाएगी, जो इस केस में -4 है. अब थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं पावर ऑफ 10 की. फॉर एग्ज़ाम्पल, आपके पास एक नंबर है 10 और इसकी पावर है 4. 4 मीन्स के नंबर ऑफ ज़ीरो आफ्टर डेसिमल आर 4. फॉर एग्ज़ाम्पल, आप इस 10^4 को लिख सकते हैं 1 × 10^4 एंड इज़ इक्वल टू 1 के बाद डेसिमल होगा, और क्योंकि 10 की पावर 4 है, तो आपने 4 ज़ीरोज यहाँ पुट कर दिए, तो ये आपके पास नंबर बन जाएगा 10,000. इसी तरह अगर आपके पास नेगेटिव पावर ऑफ 10 हो, सो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं 1 × 10^-4 एंड आपके पास पावर क्योंकि माइनस है, तो इस केस में आपने डेसिमल को लेफ्ट साइड पे मूव करना है. सो आपके पास इनिशियली डेसिमल 1 के बाद है, तो आप इसको 4 times लेफ्ट साइड पे मूव करेंगे 1, 2, 3 and 4. तो ये आपके पास जो नंबर आ जाएगा, दैट इज़ 0.0001. इसमें एक आपको टेबल नज़र आ रहा होगा, इसमें डिफरेंट पॉजिटिव एंड नेगेटिव पावर ऑफ 10 दिखाई गई हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपके पास 10^6 हो, सो इट इज़ इक्वल टू 10 lakh. इसी तरह अगर आपके पास 10^5 हो, तो आपने 1 के बाद 5 zeros लगाने हैं, सो ये बन जाएगा 1 lakh. इसी तरह 10^4 है, तो आपने 1 के साथ 4 zero लगा लेने एंड सो ऑन. इसी तरह अगर आपके पास 10^-6 है, तो आपने डेसिमल पॉइंट को 6 times लेफ्ट साइड पे मूव करना है. फॉर एग्ज़ाम्पल, आपके पास 10^-6 को आप रेगुलर डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो आपके पास डेसिमल है 1 के बाद. अब आपने इसको शिफ्ट करना है, बिकॉज पावर ऑफ 10 इज़ -6, तो 6 times आप इसको 0 लगाते जाएं, 5 times आप 0 लगाएंगे, और डेसिमल को आप मूव करेंगे, तो 1
2, 3, 4, 5 and 6. This is the position of decimal. So it becomes 0.000001. इसी तरह 10 raised to power 5 को आप regular decimal form में represent कर सकते हैं and so on. Scientific notation से related कुछ example हम discuss करते हैं. First example में आप देख रहे हैं question number 1 is express each number in scientific notation. आपके पास पार्ट ए है 200, 200 को हमने रिप्रेजेंट करना है साइंटिफिक नोटेशन फॉर्म में, तो आप 200 लिखें, इसके बाद आप जानते हैं कि इस वक्त डेसिमल की पोजीशन ये है, आप डेसिमल को 2 टाइम्स लेफ्ट साइड पे मूव करेंगे तो ये 2 के बाद आ जाएगा, और इसके बाद जितनी दफ़ा आपने इसको मूव किया है वो 10 की पावर बन जाएगी, which becomes 10 raised to power 2. इसी तरह हम पार्ट डी को देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 के, इसमें आपके पास एक नंबर है 3000000. इसको आपने साइंटिफिक नोटेशन की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है, तो इस वक्त आपके पास जो डेसिमल की पोजीशन है वो लास्ट जीरो के बाद है. अब आप इसको देखेंगे आपने डेसिमल को कितनी दफ़ा मूव करेंगे वो 3 के बाद आ जाए, तो आपके पास अगर डेसिमल को आप मूव करना शुरू करें तो फर्स्ट पोजीशन, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स्थ, तो 6 टाइम्स आपने डेसिमल को मूव किया है, तो डेसिमल 3 के बाद आ गया, सो 10 की पावर आपके पास आ जाएगी 6. इसी तरह आप पार्ट बी और पार्ट सी को सॉल्व कर सकते हैं. पार्ट बी में आपके पास 5000 है, तो आप इसको लिख सकते हैं 5 × 10⁻³. पार्ट सी में आपके पास 85000 है, तो आपने डेसिमल को फर्स्ट डिजिट के बाद तक शिफ्ट करना है लेफ्ट साइड पे, तो ये 8.5 बन जाएगा, और आप नोट करेंगे कि इसको अगर हम 4 दफ़ा मूव करें तो ये आपके पास पावर 4 बन जाएगी. इसी तरह एक और हमारे पास क्वेश्चन है, एक्सप्रेस ईच नंबर इन साइंटिफिक नोटेशन. सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 2 का पार्ट ए लेते हैं, इसमें आपके पास नंबर है 0.2. एज वी नो दैट साइंटिफिक नोटेशन फॉर्म में जो फॉर्म होती है उसमें आपके पास एक नंबर होना चाहिए बिटवीन 1 and 10 एंड मल्टीप्लाई बाय पावर ऑफ 10. तो इस वक्त आपके पास ये जो नंबर है दैट इज़ 0.2. अब आप इसको जब साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट करेंगे तो आपने डेसिमल को राइट साइड पे मूव करना है. हाउ मैनी टाइम्स? ओनली 1 टाइम. सो ये 2 पॉइंट बन जाएगा, और आपने क्योंकि इसको राइट साइड पे मूव किया है सो इसकी पावर आपके पास आ जाएगी 10⁻⁻¹. इसी तरह आपके पास पार्ट बी में एक नंबर है 0.005. इसको अगर साइंटिफिक नोटेशन फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो आपने डेसिमल को 1, 2 और 3 दफ़ा राइट साइड पे मूव करना है, तो ये डेसिमल 5 के बाद आ जाएगा एंड इट विल बिकम 5 × 10⁻³. पार्ट सी को हम देखते हैं कि आपके पास एक नंबर है 0.00063. अब इस केस में आप देखेंगे कि डेसिमल को अगर हम 4 टाइम्स मूव करेंगे तो ये 6 के बाद आ जाएगा, तो आप इसको लिख सकते हैं 6.3 × 10⁻⁴. पार्ट डी में आप देखें कि आपके पास नंबर है 0.00015. अब इस केस में आपने डेसिमल को 5 टाइम्स मूव करना है राइट साइड पे, तो ये बन जाएगा 1.5 × 10⁻⁵. यहाँ ये बात नोट
करनी होगी कि जब डेसिमल को हम राइट साइड पर मूव करेंगे तो पावर ऑफ 10 विल बी इन नेगेटिव, और जब डेसिमल को हम लेफ्ट साइड पर मूव करेंगे तो पावर ऑफ 10 विल बी पॉजिटिव। एक और एग्जांपल हम यहाँ पे देखते हैं, इसमें आपके पास है क्वेश्चन नंबर 3, एक्सप्रेस ईच ऑफ द फॉलोइंग एज अ रेगुलर डेसिमल नंबर। अब आपके पास पार्ट ए है, उसमें आपके पास है 1 × 10^5, इसको आपने रेगुलर डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो आप इसमें ये देखिएगा कि पावर ऑफ 10 इज़ 5, इट मींस कि 1 के साथ आपने 5 जीरोस लगा देने हैं, सो ये आपके पास एक रेगुलर डेसिमल नंबर आ जाता है। पार्ट बी में आप देखेंगे कि आपके पास एक नंबर है, टू साइंटिफिक नोटेशन है 2 × 10^3, सो इसमें आपने आप देखेंगे कि पावर ऑफ 10 इज़ 3, तो आपने 2 के साथ 3 जीरो लगा देने हैं, तो ये आपके पास रेगुलर डेसिमल फॉर्म आ गई। पार्ट सी में आप देखेंगे कि आपके पास एक नंबर है 3.2 × 10^-2। अब इस केस में आप देखेंगे कि आपके पास जो पावर ऑफ 10 है दैट इज़ माइनस, तो इस केस में आपने डेसिमल को लेफ्ट साइड पे 2 times मूव करना है, सो आपके पास अगर आप इसको 2 times लेफ्ट साइड पे मूव करेंगे तो इट विल बिकम 0.032। इसमें आप ये देखिएगा कि आपके पास इनिशियली डेसिमल है 3 के बाद, जब आप इसको मूव करेंगे लेफ्ट साइड पे 2 times, और 2 times क्यों मूव करेंगे, बिकॉज पावर ऑफ 10 इज़ माइनस 2, तो ये आपके पास फर्स्ट पोजीशन डेसिमल की ये होगी और सेकंड ये होगी, तो अब आपके पास जो फाइनल रेगुलर डेसिमल नंबर आ जाएगा वो है 0.032। पार्ट डी में आप देखें, आपके पास एक साइंटिफिक नोटेशन है 2.5 × 10^-6। अब इस केस में आपके पास अगेन पावर ऑफ 10 इज़ नेगेटिव एंड दैट इज़ 6, अब आपने डेसिमल को 6 times लेफ्ट मूव करना है, इस वक्त डेसिमल आपके पास 2 के बाद है, तो आप इसको मूव करेंगे 2 के बाद लेफ्ट साइड पे, तो हम ऐसे करते हैं कि पहले यहाँ 0 लगा देते हैं, तो क्योंकि हमने इसको 6 times मूव करना है, तो दिस इज़ फर्स्ट पोजीशन, दिस इज़ सेकंड पोजीशन, दिस इज़ थर्ड पोजीशन, दिस इज़ फोर्थ पोजीशन ऑफ डेसिमल, दिस इज़ फिफ्थ पोजीशन एंड दिस इज़ सिक्स्थ पोजीशन, तो आपका डेसिमल यहाँ शिफ्ट हो जाएगा और आपका डेसिमल यहाँ से ख़त्म हो जाएगा। तो अब आपके पास जो रेगुलर डेसिमल फॉर्म बन जाएगी दैट इज़ 0.000025। एक और क्वेश्चन हम करते हैं ताकि हमें साइंटिफिक नोटेशन की अच्छी तरह से समझ आ जाए। इस क्वेश्चन में है कि ऐड 2 × 10^6 एंड 5 × 10^7 एंड एक्सप्रेस द रिजल्ट इन साइंटिफिक नोटेशन। अब आपके पास ये 2 डिफरेंट ऑलरेडी साइंटिफिक नोटेशंस हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि अगर नंबर ऑफ पावर सेम हो तो आप उसको ऐड कर सकते हैं, अगर पावर डिफरेंट हो तो आप 2 डिफरेंट नंबर्स को ऐड नहीं कर सकते। तो इसमें आपने क्या करना होगा कि आपने सबसे पहले इनकी पावर सेम करनी होगी बोथ नंबर्स की। तो हम ऐसे करते हैं कि 2 × 10^6 को एज इट इज़ रखते हैं और 5 × 10^7 को कन्वर्ट करते हैं, इसकी पावर को कन्वर्ट करते हैं 6 में, और ये 6 में कैसे कन्वर्ट होगी, बिकॉज आपने यहाँ से एक पावर कम करके 0.50 के साथ लगा देना है, और अब आप देख सकते हैं कि दोनों नंबर की पावर सेम है। अब जब पावर सेम हो तो आप इनको सिंपली ऐड कर सकते हैं, तो ये आपके पास बन जाएगा 52।
2 into 10 raised to power 6. तो ये तो आपके पास पावर आ गई 10 raised to power 6 में. इसी तरह अगर आप इसकी पावर 7 रखना चाहते हैं तो आपके पास इस वक्त डेसिमल है 2 के बाद. अगर आप इसको लेफ्ट साइड पे एक दफ़ा मूव करेंगे तो ये आपके पास 5.2 आ जाएगा. और जैसे कि हमने पहले पढ़ा है कि जब पावर को लेफ्ट साइड पे मूव करते हैं तो आपकी जो पावर ऑफ 10 होती है वो इंक्रीज होती है जितनी दफ़ा आप डेसिमल को लेफ्ट साइड पे मूव करेंगे. तो इस केस में हमने डेसिमल को सिर्फ एक दफ़ा लेफ्ट साइड पे मूव किया तो ये आपके पास पावर आ जाएगी 10^7. तो इसमें हमने ये देखा है कि जब पावर्स डिफरेंट होती हैं तो आप दो नंबर्स को ऐड नहीं कर सकते, लेकिन जब पावर को सेम कर दिया जाए किसी तरीके से तो फिर आप उनको सिंपली ऐड कर सकते हैं. एक और एग्जांपल हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं. इसमें आपने क्या करना है कि सब्ट्रैक्ट 2.5 इंटू 10 रेस्ट टू पावर माइनस 12 फ्रॉम 7.5 इंटू 10 रेस्ट टू पावर माइनस 11 एंड एक्सप्रेस द रिजल्ट इन साइंटिफिक नोटेशन. अब आपके पास एक नंबर है 2.5 इंटू 10 रेस्ट टू पावर माइनस 12 एंड अदर नंबर इज 7.5 इंटू 10 रेस्ट टू पावर माइनस 11. अब हम ऐसे करते हैं कि हम दोनों की पावर को माइनस 11 बना देते हैं. 7.5 इंटू 10 रेस्ट टू पावर माइनस 11 तो ऑलरेडी अपनी फॉर्म में है. अब 10 रेस्ट टू पावर माइनस 12 को हम कन्वर्ट कर देते हैं 10 रेस्ट टू पावर माइनस 11 में. तो इसको कन्वर्ट कैसे करेंगे कि अगर हम एक पावर को कम करना चाहते हैं तो हम डेसिमल को लेफ्ट साइड पे मूव करेंगे तो आपके पास ये बन जाएगा 0.25 इंटू 10 रेस्ट टू पावर 1 इंटू 10 रेस्ट टू पावर माइनस 11. जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आपके पास बन जाएगा 0.25 इंटू 10 रेस्ट टू पावर माइनस 11. अब आप देख सकते हैं कि दोनों पावर सेम हैं तो अब आप इनको सिंपली माइनस कर सकते हैं. अगर हम 7.5 में से माइनस करें 0.25 इंटू 10 रेस्ट टू पावर माइनस 11 तो ये आपके पास बन जाएगा 7.25 इंटू 10 रेस्ट टू पावर माइनस 11. इसी तरह अगर आप इसकी पावर माइनस 12 रखना चाहते हैं तो आप इसको डेसिमल को मूव करके आप इसकी पावर को माइनस 12 भी बना सकते हैं. एक और एग्जांपल हम डिस्कस करते हैं. इस एग्जांपल में आपके पास दो नंबर हैं साइंटिफिक नोटेशन फॉर्म में. अब आपने इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है. तो जैसे कि हमने पहले एडिशन एंड सब्ट्रैक्शंस पढ़ी है तो उसमें पावर ऑफ 10 मस्ट बी सेम, बट मल्टीप्लिकेशन में इट इज़ नॉट नेसेसरी कि पावर ऑफ 10 आपकी सेम हो. तो मल्टीप्लिकेशन में आप इन दोनों नंबर्स को ऐसे लिखें और आप 5 को मल्टीप्लाई कर दें 3 के साथ तो ये आपके पास बन जाएगा 15. और इसी तरह आपके पास जो पावर्स होती हैं वो ऐड हो जाती हैं तो आपके पास जो आंसर आएगा दैट इज 15 इंटू 10 रेस्ट टू पावर 6. इसी तरह अगर आप इसको पावर 7 में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप सिंपली डेसिमल को लेफ्ट साइड पे मूव करके इसको 1.5 बना दें. और क्योंकि डेसिमल को हमने वन टाइम लेफ्ट साइड पे मूव किया है तो ये एक पॉजिटिव पावर इसमें 1 ऐड हो जाएगी तो ये 10 रेस्ट टू पावर 7 बन जाएगा. इसी तरह एक और एग्जांपल हम देखते हैं डिवीजन की. जब आपके पास दो नंबर्स हों इन साइंटिफिक नोटेशन तो आपको उनको डिवाइड करने के लिए पावर ऑफ 10 को सेम करने की ज़रूरत नहीं है. आप सिंपली 5 इंटू 10 रेस्ट टू पावर 8 डिवाइडेड बाय 2.5 इंटू 10 रेस्ट टू पावर 3 करेंगे. आपने 5 को 2.5 से डिवाइड कर देना है तो ये आपके पास आ जाएगा 2
और आपके पास जो पावर न्यूमरेटर में है उसमें से आपने डिनोमिनेटर में जो पावर है 10 की उसको माइनस कर देना है, तो आपके पास जो आंसर आएगा दैट इज 2 × 10^5. तो इन 3-4 एग्जांपल्स में हमने साइंटिफिक नोटेशन, अभी जो हमने कुछ एग्जांपल्स सॉल्व की हैं इसमें हमने ये देखा है कि अगर आपके पास आप जब दो नंबर्स को ऐड करना चाहें जो साइंटिफिक नोटेशन फॉर्म में हो तो उनकी पावर्स सेम होनी चाहिए, इसी तरह जब आप उनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो उनकी पावर्स फिर भी सेम होनी चाहिए, अदरवाइज आप उसको सॉल्व नहीं कर सकते। लेकिन जब आप इनको मल्टीप्लाई या डिवाइड करना चाहेंगे तो मल्टीप्लिकेशन में पावर्स सिंपली ऐड हो जाती हैं और डिवीजन में पावर जो डिनोमिनेटर में होती है वो न्यूमरेटर से माइनस हो जाती है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है इंजीनियरिंग नोटेशंस। इंजीनियरिंग नोटेशंस एंड साइंटिफिक नोटेशंस आर सिमिलर, बट इन इंजीनियरिंग नोटेशन अ नंबर कैन हैव फ्रॉम 1 to 3 डिजिट्स टू द लेफ्ट ऑफ द डेसिमल पॉइंट एंड द पावर ऑफ 10 मस्ट बी अ मल्टीपल ऑफ 3। इसको हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं साइंटिफिक नोटेशन से ऐसे कि साइंटिफिक नोटेशन में हमने ये पढ़ा था कि आपके पास जो डिजिट है दैट मस्ट बी बिटवीन 1 and 10 इनटू पावर ऑफ 10 और उसकी पावर कुछ भी हो सकती है। लेकिन जब हम इंजीनियरिंग नोटेशंस की बात करेंगे तो इसमें आपके पास जो डेसिमल के लेफ्ट साइड पे नंबर होगा दैट कैन बी 1 digit, 2 digits और 3 digits। लेकिन मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ जो इसमें आप देखेंगे कि जो पावर ऑफ 10 है दैट मस्ट बी द मल्टीपल ऑफ 3। इसके बारे में मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि व्हाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि ये मल्टीपल ऑफ 3 हो इसकी पावर। इसको भी हम एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। इसमें आपके पास फर्स्ट जो एग्जांपल है उसमें ये पूछा गया है कि एक्सप्रेस द फॉलोइंग नंबर्स इन इंजीनियरिंग नोटेशन। तो पार्ट ए में आपके पास 82,000 है, इसको आपने इंजीनियरिंग नोटेशन में रिप्रेजेंट करना है बिकॉज हमने पहले पढ़ा है कि पावर ऑफ 10 मस्ट बी मल्टीपल ऑफ 3। तो इस केस में आप देखें कि अगर हम इसको 82 × 10^3 लिखेंगे तो ये इंजीनियरिंग नोटेशन के फॉर्म को सेटिस्फाई करती है। इसी तरह आपके पास जो पार्ट बी है इस एग्जांपल का, इसमें आपके पास एक नंबर है 243000। अब इसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं लाइक 243 इस तरफ है और डेसिमल को अगर हम लेफ्ट साइड पे 3 times मूव करेंगे तो आपके पास इसकी पावर आ जाएगी 10^3। अब आप देख सकते हैं कि ऊपर वाली एग्जांपल में आपके पास डेसिमल के लेफ्ट साइड पे 2 digits हैं, लेकिन पार्ट बी में आपके पास डेसिमल के लेफ्ट साइड पे 3 digits हैं बिकॉज क्योंकि हमने पावर ऑफ 10 को मल्टीपल ऑफ 3 बनाना है और वो इसी केस में आपके पास बन सकता है। इसी तरह पार्ट सी में आप देखें कि आपके पास एक नंबर है 1956000। अब इसको आप अगर लिखना चाहेंगे कि 1956 × 10^3 तो ये इंजीनियरिंग नोटेशंस को रिप्रेजेंट नहीं करेगी बिकॉज आपके पास मैक्सिमम 1 to 3 digits होने चाहिए डेसिमल की लेफ्ट साइड पे। लेकिन अगर आप इसको 1956 लिखेंगे तो ये आपके पास 4 digits आ जाएंगे जो इंजीनियरिंग नोटेशन को सेटिस्फाई नहीं करती। इसलिए अगर हम इसको अगर आपके पास 1956000 एक नंबर है इसको हम 1956 लिखें और इसकी जो पावर है वो 6 आ जाएगी। 6 कैसे आएगी? बिकॉज डेसिमल आपके पास यहाँ पे है, आप उसको 6 times लेफ्ट साइड पे मूव करेंगे तो आपके पास 1.956 × 10^6 आ जाएगा। एक और एग्जांपल हम करते हैं। इस एग्जांपल में इसने कहा है कि कन्वर्ट ईच ऑफ द फॉलोइंग नंबर टू इंजीनियरिंग नोटेशन। आपके पास पार्ट ए में एक नंबर है विच इज़ 0.0022। इसको अगर हम इंजीनियरिंग नोटेशन में रिप्रेजेंट करेंगे
तो वो कुछ ऐसे होगा। डेसिमल को आपने राइट साइड पे 3 टाइम्स मूव करना है तो ये आपके पास 2.2 बन जाएगा, और बिकॉज इसको हमने राइट साइड पे मूव किया है तो पावर ऑफ 10 विल बिकम -3। सिमिलरली आपके पास एक और नंबर है 0.00000047, इसको आपने अगर इंजीनियरिंग नोटेशन में रिप्रेजेंट करना है तो आपने पॉइंट को 9 टाइम्स राइट साइड पे मूव करना है तो वो 7 के बाद डेसिमल लगेगा, और 9 टाइम्स मूव करने के बाद ये बन जाएगा 47 × 10⁻⁹, और -9 पावर इज बिकॉज वी आर मूविंग द डेसिमल फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। सिमिलरली आपके पास एक और क्वेश्चन है 0.0033, इसको अगर आप नंबर को इंजीनियरिंग नोटेशन में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो आपने डेसिमल को अगर आप 3 टाइम्स मूव करेंगे तो इट विल बिकम 0.33। ये इंजीनियरिंग नोटेशन को रिप्रेजेंट नहीं करती। अगर आप इसको 4 टाइम्स मूव करेंगे तो ये 3.3 बनेगा, लेकिन पावर ऑफ 10 इज नाउ -4 विच इज़ नॉट मल्टीपल ऑफ 3, इसलिए अगर हम इसको 5 टाइम्स मूव करेंगे अगेन वो दैट इज़ नॉट मल्टीपल ऑफ 3। इसको अगर हम 6 टाइम मूव करेंगे तो ये आपके पास 330 आ जाएगा × 10⁻⁶। तो इस तरह आपके पास अगर जब डिफरेंट नंबर्स हों और उनको आपने साइंटिफिक नोटेशन में रिप्रेजेंट करना हो तो उसके लिए मैं आपको बता चुका हूँ कि दैट नंबर शुड बी बिटवीन 1 × 2 × 10, और उस केस में पावर ऑफ 10 कुछ भी हो सकती है, लेकिन जब हम इंजीनियरिंग नोटेशन की बात करेंगे तो उस केस में आपके पास पावर ऑफ 10 मस्ट बी मल्टीपल ऑफ 3, एंड फॉर दिस पर्पस आपके पास जो डिजिट्स हैं वो 1 भी हो सकते हैं, 2 भी हो सकते हैं और 3 भी हो सकते हैं बिफोर डेसिमल। अभी तक हम एसआई यूनिट्स पढ़ चुके हैं, हम पढ़ चुके हैं साइंटिफिक नोटेशन, हम पढ़ चुके हैं इंजीनियरिंग नोटेशन। ये एक और रिप्रेजेंटेशन का वे है जिसको हम कहते हैं मेट्रिक प्रीफिक्सेस। इसमें दैट इज़ नॉट डिफरेंट फ्रॉम इंजीनियरिंग नोटेशन, एक्सेप्ट कि इसमें आप पावर ऑफ 10 जो मोस्ट कॉमनली यूज़ होती हैं, फॉर एग्जांपल 10⁻³ को 10⁻³ को आप कह सकते हैं किलो, 10⁻⁶ को आप कह सकते हैं मेगा, 10⁻⁹ को आप कह सकते हैं गीगा, 10⁻½ को आप कह सकते हैं टेरा। इसी तरह जब आप नेगेटिव पावर में जाते हैं तो 10⁻³ को मेट्रिक प्रीफिक्स में कहना है मिली, 10⁻⁶ को मेट्रिक प्रीफिक्स माइक्रो है, 10⁻⁹ का जो मेट्रिक प्रीफिक्स नैनो है, इसी तरह 10⁻½ का मेट्रिक प्रीफिक्स पीको है, एंड 10⁻⁵ का मेट्रिक प्रीफिक्स फेमटो है। तो इंजीनियरिंग नोटेशन में हमने पावर ऑफ 10 को यूज़ किया था, और आप यहाँ नोट कर सकते हैं कि जितने भी यहाँ पावर ऑफ 10s हैं, नेगेटिव हैं या पॉजिटिव, दे आर मल्टीपल ऑफ 3, और मेट्रिक प्रीफिक्सेस में जस्ट इनको सिंबल नाम दे दिए गए हैं जो आपको मैं पहले बता चुका हूँ। मेट्रिक प्रीफिक्सेस को समझने के लिए भी मैं कुछ एग्जांपल्स आपको सॉल्व करवाऊंगा। उसमें फर्स्ट एग्जांपल है कि आपके पास एक नंबर है 50,000, इसको आपने मेट्रिक प्रीफिक्स में कन्वर्ट करना है। तो 50,000 को आप सबसे पहले इंजीनियरिंग नोटेशन में कन्वर्ट करेंगे तो आप इसको लिख सकते हैं 50 × 10⁻³, दिस इज़ इक्वल टू 50, एंड वी नो दैट 50 × 10⁻³ और 10⁻³ इज इक्वल टू किलो, तो इसको हम किलो लिख सकते हैं।
और जैसे कि हमने देखा था कि इसकी यूनिट वोल्ट है, तो ये बन जाएगा 50 किलो वोल्ट। इसी तरह पार्ट बी में आपके पास एक नंबर है 25000 ओम। इसको जब आप मेट्रिक प्रीफिक्स में कन्वर्ट करेंगे तो आपने इसको 25 × 10⁶ ओम लिखना है, जैसे हम इंजीनियरिंग नोटेशन में करते हैं। लेकिन जब हम इसको 10⁶ का हमें मेट्रिक प्रीफिक्स पता है विच इज़ मेगा, सो हम इसको 25 × मेगा ओम लिख सकते हैं। इसी तरह पार्ट सी में आप देखें, आपके पास एक नंबर है 0.000036 एम्पियर। अब इस केस में आपने डेसिमल को राइट साइड पे मूव करना है 6 टाइम, तो ये आपके पास बन जाएगा 36 × 10⁻⁶, एंड द मेट्रिक प्रीफिक्स ऑफ 10⁻⁶ इज माइक्रो, सो इट विल बिकम 36 माइक्रो एम्पियर। अब हम बात करते हैं मेट्रिक यूनिट कन्वर्जन। When converting from a larger unit to a smaller unit, move the decimal point to the right. But remember, a smaller unit means the number must be larger. For example, आपके पास एक number है which is 0.47 mega ohm, और इसको आपने convert करना है किलो ओम में which is smaller than mega ohm. तो आप mega ohm और किलो ओम के दरमियान डिफरेंस देख सकते हैं कि किलो की पावर 10⁻³ है, मेगा की पावर 10⁻⁶ है, तो बिकॉज देयर इज़ अ डिफरेंस ऑफ 3, तो आपने डेसिमल को 3 टाइम्स राइट साइड पे मूव करना है, तो ये आपके पास बन जाएगा। जब आप डेसिमल को राइट साइड पे मूव करेंगे तो ये आपके पास 470 किलो ओम में आ जाएगा। इट मीन्स कि जब हम 0.47 मेगा ओम को कन्वर्ट करेंगे किलो ओम में, तो ये 4470 किलो ओम बन जाएगा। सिमिलरली व्हेन कन्वर्टिंग फ्रॉम अ स्मॉलर यूनिट टू अ लार्जर यूनिट, मूव द डेसिमल पॉइंट टू द लेफ्ट। रिमेंबर, अ लार्जर यूनिट मीन्स द नंबर मस्ट बी स्मॉलर। इट मीन्स कि जब आप स्मॉलर क्वांटिटी से लार्जर क्वांटिटी में कन्वर्ट होंगे तो आपके पास जो फाइनल आंसर आएगा दैट मस्ट बी स्मॉलर। अब इस केस में आपके पास एक नंबर है 10,000 पिको फेरेड। अब इसको हमने कन्वर्ट करना है माइक्रो फेरेड में, तो पिको फेरेड और माइक्रो फेरेड के दरमियान डिफरेंस है 6 का, बिकॉज पिको की जो पावर बनती है दैट इज 10⁻¹२, माइक्रो के जो पावर बनती है दैट इज 10⁻⁶। अब इसमें आप देख सकते हैं कि डिफरेंस है 6 का, तो आपने डेसिमल को 6 टाइम्स लेफ्ट साइड पे मूव करना है टू गेट योर आंसर इन माइक्रोफेरेड। तो इस वक्त आपके पास डेसिमल है इस जगह पे लास्ट जीरो के बाद, जब आप इसको 6 टाइम्स लेफ्ट साइड पे मूव करेंगे तो ये आपके पास नंबर बन जाएगा 0.01 माइक्रोफेरेड। तो इस तरह हम स्मॉलर यूनिट से लार्जर यूनिट में कन्वर्जन करते हैं बाय मूविंग द डेसिमल पॉइंट टू द लेफ्ट। अब मेट्रिक यूनिट कन्वर्जन्स की कुछ एग्जांपल्स आपको मैं सॉल्व करवाता हूँ। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1 है, कन्वर्ट 0.15 मिली एम्पियर टू माइक्रो एम्पियर। तो इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। इसको सॉल्व करने के 2 तरीके हैं। एक तरीका तो जैसे भी मैंने आपको पहले बताया है वो डायरेक्ट है, जब आपने मिली एम्पियर से माइक्रो एम्पियर मूव करना है, मींस के लार्जर क्वांटिटी से आपने स्मॉलर क्वांटिटी की तरफ मूव करना है, तो आपने डेसिमल पॉइंट को 3 प्लेसेस राइट मूव करना है। तो इस केस में आपके पास जब आप इसको राइट मूव करेंगे डेसिमल पॉइंट को, तो आपके पास ये बन जाएगा 150 माइक्रो एम्पियर्स। इसको सॉल्व करने का एक और भी तरीका है,
जब आपके पास एक नंबर हो लाइक 0.15 मिली एम्पियर, इसको हमने कन्वर्ट करना है माइक्रो एम्पियर में, तो आप इसको लिख सकते हैं 0.15 इंटू 10 रेज टू पावर माइनस 3, बिकॉज मिली इज इक्वल टू 10 रेज टू पावर माइनस 3। अब हमने इसको माइक्रो एम्पियर में कन्वर्ट करना है और माइक्रो एम्पियर की पावर होती है 10 रेज टू पावर माइनस 6, और वो 10 रेज टू पावर माइनस 6 कैसे आएगा, जब आप इस नंबर को 10 रेज टू पावर माइनस 3 से मल्टीप्लाई भी करेंगे और 10 रेज टू पावर माइनस 3 से डिवाइड भी करेंगे। तो ये आपके पास बन जाएगा 0.15 इंटू 10 रेज टू पावर, इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो पावर ऐड हो जाएंगे, तो ये आपके पास आ जाएगा 10 रेज टू पावर माइनस 6 एंड डिवाइडेड बाय 10 रेज टू पावर माइनस 3। मैं यहाँ लिख देता हूँ। इसके बाद आप 10 रेज टू पावर 3 को ऊपर लेके जाएंगे माइनस 3 को, तो ये इसकी पावर पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगी एंड विच इज़ इक्वल टू 1000। अब जब 1000 को 0.15 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा 150, और 10 रेज टू पावर माइनस 6 को की जगह हम माइक्रो पुट कर सकते हैं, तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा 150 माइक्रो एम्पियर। तो आप इस क्वेश्चन को इस डायरेक्ट मेथड से भी कर सकते हैं और आप इसको वेरीफाई इस मेथड से भी कर सकते हैं, और आप देख सकते हैं कि दोनों मेथड्स में आपके पास आंसर सेम आ रहा है। इसकी एक और एग्जांपल करते हैं। आपके पास एक नंबर है 5000 नैनो एम्पियर्स, इसको आपने कन्वर्ट करना है माइक्रो एम्पियर्स में। अब इस केस में आपने मूव करना है स्मॉलर क्वांटिटी टू लार्जर क्वांटिटी, सो आपने डेसिमल पॉइंट को 3 प्लेसेस लेफ्ट साइड पे मूव करना है, तो आपके पास आंसर आ जाएगा 5 माइक्रो एम्पियर। अगर इसी को हम दूसरे मेथड से सॉल्व करें, वेरीफाई करें, तो आप इसको लिखेंगे 5000 इंटू 10 रेज टू पावर माइनस 9, बिकॉज नैनो इज इक्वल टू 10 रेज टू पावर माइनस 9, और आपने इसको कन्वर्ट करना है माइक्रो में, जिसकी जो इक्वल होता है 10 रेज टू पावर माइनस 6। तो इसको 10 रेज टू पावर माइनस 6 बनाने के लिए आप इसको 10 रेज टू पावर 3 से मल्टीप्लाई भी करेंगे और 10 रेज टू पावर 3 से डिवाइड भी करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि आपके पास जब इन दोनों नंबर को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा 10 रेज टू पावर माइनस 6 डिवाइडेड बाय 10 रेज टू पावर 3। तो 5000 को जब आप 1000 से डिवाइड करेंगे तो वो 5 की इक्वल आ जाएगा, और 10 रेज टू पावर इज इक्वल टू माइक्रो, और बिकॉज 5000 नैनो एम्पियर है तो ये आपके पास 5 माइक्रो एम्पियर आंसर आ जाएगा। एक और एग्जांपल हम करते हैं। इसमें आपने 1800 किलो ओम्स को कन्वर्ट करना है मेगा ओम्स में। इस केस में आपने स्मॉलर क्वांटिटी से लार्जर क्वांटिटी में कन्वर्ट करना है, तो आप इसको डायरेक्टली ऐसे कर सकते हैं कि डेसिमल पॉइंट को 3 टाइम्स लेफ्ट मूव करेंगे तो आपके पास ये 1.8 मेगा ओम्स आ जाएगा। लेकिन इसको अगर हम दूसरे मेथड से वेरीफाई करें तो ये आपके पास 1800 किलो ओम्स आ जाएगा, और इसको हमने कन्वर्ट करना है मेगा ओम में। तो इसको हम लिख सकते हैं 1800 इंटू 10 रेज टू पावर 3 ओम, और हमें पता है कि मेगा इज इक्वल टू 10 रेज टू पावर 6, तो हम इस नंबर को मल्टीप्लाई कर देते हैं 10 रेज टू पावर 3 से, और 10 रेज टू पावर 3 से डिवाइड भी कर देते हैं। तो आपके पास 10 रेज टू पावर 3 इंटू 10 रेज टू पावर 3 10 रेज टू पावर 6 बन जाएगा डिवाइडेड बाय 10 रेज टू पावर 3। 1800 को अगर आप 1000 से डिवाइड करेंगे, बिकॉज 10 रेज टू पावर 3 इज इक्वल टू 1000, तो आपके पास आंसर आ जाएगा 1.8 इंटू 10 रेज टू पावर इज इक्वल टू मेगा, तो ये आपके पास 1.8 मेगा ओम बन जाएगा, और इसको फाइनली आप लिख सकते हैं 1.8 मेगा ओम्स। इसी तरह एक और एग्जांपल हम
सॉल्व करते हैं, इसमें आपने कन्वर्ट करना है 4500 माइक्रो वोल्ट्स को मिली वोल्ट्स में, 4500 माइक्रो वोल्ट टू मिली वोल्ट। इसको डायरेक्टली आप ऐसे कर सकते हैं कि आप डेसिमल पॉइंट को 3 times लेफ्ट साइड पे मूव करें। क्यों? बिकॉज माइक्रो और मिली में डिफरेंस है 3 का, तो आप लेफ्ट साइड पे इसको मूव करेंगे 3 times तो आपके पास आंसर आ जाएगा 4.5 मिली वोल्ट। बट अगर इसको हम दूसरे मेथड से करें तो आप 4500 माइक्रो की वैल्यू इनपुट करते हैं 10^-6, क्योंकि हमने इसको मिली में कन्वर्ट करना है तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं +3 से 10^3 और डिवाइड भी कर देते हैं 10^3 से। इसको अब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास आ जाएगा 4500 × 10^-3 विच इज़ रिक्वायर्ड एंड डिवाइडेड बाई 10^3, और ये 10^3 इस 10^-6 को 10^3 से मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास आता है। तो अब 10^-3 इज इक्वल टू मिली जो हमें चाहिए था, तो 4500 को हम 10^3 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा 4.5, और 10^3 की जगह मिली पुट कर देते हैं और वोल्ट, तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा 4.5 मिली वोल्ट। एक और एग्जांपल हम सॉल्व करते हैं ताकि हमें चीज़ों कन्वर्जन की अच्छे तरीके से समझ आ जाए और हमारा हाथ इस पे बैठ जाए। इसमें आपने कन्वर्ट करना है 0.00022 माइक्रो फैरेड को पिको फैरेड में। तो माइक्रो फैरेड और पिको फैरेड में डिफरेंस आ रहा है 6 का, बिकॉज वी नो माइक्रो इज इक्वल टू 10^-6 एंड पिको इज इक्वल टू 10^-12, तो इन दोनों में जो डिफरेंस आ रहा है वो 6 का। इट मींस कि हमने इस केस में हम लार्जर क्वांटिटी से स्मॉलर क्वांटिटी की तरफ मूव कर रहे हैं, तो हमने डेसिमल को 6 times राइट साइड में मूव करना है, तो आपके पास आंसर आ जाएगा। अगर आप इसको 6 times राइट साइड में मूव करें तो आप देखिएगा कि फर्स्ट पोजीशन ऑफ डेसिमल इज़ दिस, सेकंड इज़ दिस, थर्ड इज़ दिस, फोर्थ इज़ दिस, फिफ्थ इज़ दिस, और 0 लगा के आप 6 पोजीशन ला सकते हैं। तो ये अब आपके पास आ जाएगा 220 पिको फैरेड। लेकिन अगर हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करें तो आपके पास, जैसे पहले हमने किया है कि माइक्रो फैरेड से पिको फैरेड में हमने कन्वर्ट करना है, तो ये आपके पास आ जाएगा 0.00022 × 10^-6। इसको पिको में कन्वर्ट करना है तो इसको 10^-6 से मल्टीप्लाई भी करेंगे और 10^-6 से डिवाइड भी करेंगे, तो ये दोनों पावर्स मल्टीप्लाई होकर 10^-12 बन जाएंगी विच इज़ इक्वल टू पिको। तो आप इसको लिख सकते हैं 0.00022 पिको फैरेड डिवाइडेड बाय 10^-6। जब आप इसको 10^-6 को ऊपर लेके जाएंगे तो ये इसकी पावर पॉजिटिव हो जाएगी, और जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे इस नंबर के साथ तो आपके पास 220 पिको फैरेड आ जाएगा। तो इसमें हमने ये देखा है कि हमने माइक्रो फैरेड को जब पिको फैरेड में कन्वर्ट किया है, हमने लार्जर यूनिट से स्मॉलर यूनिट की तरफ जब मूव किया है तो हमने डेसिमल को 6 places राइट साइड पे मूव किया है, तो आपके पास 220 पिको फैरेड के इक्वल आ जाएगा। सिमिलरली एक और एग्जांपल आप देख सकते हैं कि आपके पास 47,000 पिको फैरेड है, इसको आपने माइक्रो फैरेड में कन्वर्ट करना है। इस केस में आप देख सकते हैं कि आपने स्मॉलर क्वांटिटी से लार्जर क्वांटिटी की तरफ मूव करना है, तो आपने
डेसिमल पॉइंट को 6 प्लेसेस लेफ्ट साइड पे मूव करना है, तो आप देखिएगा कि आपके पास आंसर आएगा। अगर आप इसको मूव करें फर्स्ट दिस, इस वक्त आपके पास जो डेसिमल है वो ज़ीरो के बाद है। जब आप इसको 6 टाइम्स लेफ्ट साइड पे मूव करेंगे तो ये आपके पास 0.047 में कन्वर्ट हो जाएगा। इस एग्जांपल को आप ख़ुद करने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाए कि कन्वर्जन कैसे करते हैं। इसी तरह व्हेन एडिंग और सब्ट्रैक्टिंग क्वांटिटीज विद डिफरेंट मेट्रिक प्रीफिक्सेस, तो आपने उनको पहले सेम मेट्रिक प्रीफिक्स में लेके आना है और देन उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट करना है। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक क्वेश्चन है एट 15 मिली एम्पियर एंड 88,000 माइक्रो एम्पियर एंड एक्सप्रेस द सम इन मिली एम्पियर। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे कि आपने 8,000 माइक्रो एम्पियर को कन्वर्ट करना है मिली एम्पियर में। तो सबसे पहले हम 8,000 माइक्रो एम्पियर को कन्वर्ट करते हैं मिली एम्पियर में। तो इसके लिए आप जो मेथड हम पहले सीख चुके हैं उसके लिहाज से आप इसको 10^6 माइक्रो की वैल्यू पुट करेंगे, क्योंकि हमने इसको मिली में कन्वर्ट करना है। अब हम बात करते हैं कि जब हम मेट्रिक प्रीफिक्सेस डिफरेंट मेट्रिक प्रीफिक्सेस को ऐड करेंगे तो वो कैसे करेंगे। उसके लिए हमने ये करना है कि दोनों मेट्रिक प्रीफिक्सेस सेम होनी चाहिए, अगर डिफरेंट हैं तो उनको पहले सेम में कन्वर्ट करके उसके बाद हमने इसको ऐड या सब्ट्रैक्ट करना है। सो फॉर एग्जांपल हमारे पास एक नंबर है 15 मिली एम्पियर और दूसरा नंबर है 8,000 माइक्रो एम्पियर। अब हमने इन दोनों को ऐड करना है, तो हम सबसे पहले ये करेंगे कि 8,000 माइक्रो एम्पियर को हम मिली एम्पियर में कन्वर्ट करेंगे, जो हम पहले सीख चुके हैं, क्योंकि जब माइक्रो एम्पियर को हम मिली एम्पियर में कन्वर्ट करेंगे तो माइक्रो एम्पियर और मिली एम्पियर में 3 का डिफरेंस आ रहा है और हम स्मॉलर क्वांटिटी से लार्जर क्वांटिटी की तरफ मूव कर रहे हैं। तो हम डेसिमल को लेफ्ट साइड पे 3 टाइम्स मूव करेंगे तो हमारे पास जो 8,000 माइक्रो एम्पियर है वो बन जाएगा 8 मिली एम्पियर, और 8 मिली एम्पियर और 15 मिली एम्पियर को हम जब हम ऐड करेंगे तो वो आपके पास आ जाएगा 23 मिली एम्पियर। इसको अगर हम इन डिटेल एक दफ़ा फिर डिस्कस करना चाहें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 15 मिली एम्पियर और 8,000 माइक्रो एम्पियर को ऐड किया गया है। 15 × 10^3 मिली की वैल्यू पुट की गई है। सिमिलरली 8,000 × 10^-6 माइक्रो एम्पियर की वैल्यू पुट की गई है। आप यहाँ देखेंगे कि फर्स्ट नंबर को हमने डिस्टर्ब नहीं किया, बट सेकंड नंबर को हमने मिली एम्पियर में कन्वर्ट कर लिया है, जो बन जाएगा 8 मिली एम्पियर, और 8 मिली एम्पियर और 15 मिली एम्पियर को जब हम ऐड करेंगे तो वो 23 मिली एम्पियर के इक्वल आ जाएगा। तो इसके साथ हमारा फर्स्ट लेक्चर कंप्लीट हो गया, और आखिर में मैं आपको इस लेक्चर की समरी बता देता हूँ कि हमने इस लेक्चर में क्या क्या पढ़ा था। इस लेक्चर में हमने सबसे पहले इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स पढ़ा था, और जिसमें हमने ये नोट किया था कि इलेक्ट्रिक करंट इज़ आल्सो अ फंडामेंटल यूनिट। उसके बाद हमने ये देखा था कि आपके पास जब डिफरेंट इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज़ होती हैं उसको हम साइंटिफिक नोटेशन फॉर्म में, इंजीनियरिंग नोटेशन फॉर्म में और मेट्रिक प्रीफिक्सेस की फॉर्म में कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, और हमने बहुत से एग्जांपल्स भी की थी। और इसके साथ ही हमारा आज का लेक्चर कंप्लीट होता है। खुदा हाफिज़।